हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। तो आज हमारी नई साइड पे हमने 3 सेट का काम लिया है। तो इसमें है 21 बाई 42 फुट लंबी। तो फिलहाल हमने इसमें खंभे तो गाड़ दिए हैं और लंबी लाइनों का वेल्ड का वर्क चल रहा है। और ये मेरा दोस्त मुकेश ऐसे अगर ये बात हुई। और हमारे उस्ताद जी काम कर रहे हैं। इधर देख, इधर देख, वेल्डर साहब वेल्ड कर रहे हैं। देखिए क्या टेक्नोलॉजी वेल्डिंग है, ये वाकई में एक नंबर, बहुत अच्छा। तब तक के लिए वीडियो बने रहिए।